आज जरा टाटा हॉल कवि सम्मेलन स्वागत सभी वर्षों से हिंदी कवि सम्मेलन की एक परंपरा रही है पुनः टाइम्स की और इस परंपरा में जो है विद्याधाम विद्यालय परिवार और नवसारी जन सभी हिंदी प्रेमी एक साथ में इकट्ठा होते हैं पुनोत्सव टाइम्स यह आयोजन जरूर करता है लेकिन इस आयोजन में सफलता का जो श्रेय है वो समस्त नवसारी जनों का है जब सब जन एक होते हैं तो एक बढ़िया कार्यक्रम होता है हमारे कार्यक्रम में दर माताजी मरोली से पधारते हैं पंकज दादा ब्यास यहाँ पर उपस्थित है हरीश मगलानी अशोक खत्री जितेंद्र पटेल जैसे लोगों के साथ सहयोग से यह कार्यक्रम हो पा हो पाता है इसमें जैसा कि आपने बताया कि सिर्फ न, ए, भारत नहीं लक्ष्मण नेपाली को हमने नेपाल से भी पिछले साल आमंत्रित किया है इस बार भी इसी इस कवि सम्मेलन को सफल बनाने के लिए भारत के कोने कोने से कवि कवित्री आए आए हुए हैं और मुझे विश्वास है कि यह कार्यक्रम जो है खूब सफल होगा और इस कार्यक्रम की सफलता का श्रेय समस्त नवसारी जनों को जाएगा जय हिंद તો જે પ્રમાણે આપે નિહાળ્યું એ મુજબ કે દેશના ખૂણે ખૂણેથી અને વિદેશથી પણ કવિ અને કવયત્રીઓ નવસારીના ટાટા હોલ ખાતે આવે છે તો આજે પણ આ શો આપ જોઈ રહ્યા છો એ મુજબ કે જન્મેદિની જે હા હાઉસફુલ શો થવા જઈ રહ્યો છે કારણ કે न मात्र हिंदी कवि कविताओं पर इन इंदर वीर रस इन इंदर हास्य रस इन इंदर श्रृंगार रस तमाम ने आवरी लेता कवियों ने उपस्थिति छे इनी पर एक झलक बतावीशु निहार तरह नौसारी लाइव फालूदा मिक्स की इतनी सारी वैरायटीज रिफ्रेश के पास है अगर आपको भी चाहिए रिफ्रेश के फालूदा मिक्स की इतनी सारी वैरायटीज तो फिर सर्च करो क्लिक करो लाइव को रिफ्रेश करो विराम बाद आप हार्दिक स्वागत है अभी सीधा बातों करी डॉक्टर राज बुंदेलिया जी साथ सबसे पहले तो आपका नौसारी में हार्दिक स्वागत है और मुझे लगता है कि आप नौसारी में घर ले ही लीजिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों ने अपने दिल में घर दे दिया है जगह तो फिर नौसारी में बेगर क्योंकि जब भी कवि सम्मेलन होता है और प्रदीप पांडे जी को अभी भी आयोजन करते हैं तो पहला नाम आप ही का होता है संचालन आप ही करते हैं तो मुझे लगा कि भाई अब तो ये सिलसिला जैसा बन गया है तो एक काम कीजिए आप एक घर बना ही लीजिए नहीं, नहीं मैं नौसारी का ही हूँ ना हो गया है नौसारी ने मुझे गोद ले लिया है तो और नौसारी का इतना प्यार है कि शुरू से जब से एक बार पहली बार आया हूँ मैं तो आज तक निरंतर नौसारी मुझे वो प्यार देते जा रही है और मैं नौसारी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ बहुत बहुत धन्यवाद नौसारी के लोगों का काव्य प्रेमियों का मैं बिल्कुल दिल से अभिनंदन करता हूँ और दिल से उनको वंदन करता हूँ साथ ही में अच्छे के कार्यक्रम के बारे में क्योंकि हर बार जब भी आप कवि कवित्री को लाते हैं तो हर एक की कोई ना कोई विशेषता रहती है तो आज भी जो है तो आपके अलावा चार कवि और कवित्री और हैं तो क्या बताएँगे आज का कार्यक्रम कैसा है कार्यक्रम हर साल देखिए कैसा है कि जो श्रोता है वो कविता का स्रोता हर रस के लिए है ऐसा नहीं है कि एक रस के लिए है तो हमारी टीम में जो कवियों की टीम होती है कवित्रियों की हर रस उसमें श्रृंगार है हास्य के रचनाकार हैं हास्य कवि हैं देशभक्ति है समाज के चिंतन के बारे में है तो रचना जो है कविता जो है वो वही है कि जो हर पहलू को समाज के हर पहलू को इंगित करे दर्शाए तो उस हर प्रकार के कवि हैं टीम में है, बहुत शानदार टीम है और इसमें से सब तमाम टेलीविज़न चैनलों पर छाए हुए नाम हैं जो आए हैं माधुरी किरण जी हैं हमारे बीच में रायपुर छत्तीसगढ़ से हिंदी और उर्दू के मंचों की बड़ी समृद्ध कवित्री और शायरा हैं गज़लकारा हैं उसी प्रकार से ए, कामता माखन जी हैं रीवा मध्य प्रदेश से हास्य व्यंग का बहुत बड़ा नाम है तमाम टेलीविज़न चैनलों पर चाहे वो वाह वाह वा, वा, क्या बात है या वाह भाई वाह हो या बहुत खूब तमाम टेलीविज़न चैनलों पर आकाशवाणी केंद्रों पर खूब काव्य पाठ कर रहे हैं असीम शुक्ला जी हमारे साथ में हैं हास्य व्यंग के बहुत अच्छे रचनाकार बहुत अच्छे कलाकार हैं स्टैंड अप कॉमेडियन हैं इंदौर मध्य प्रदेश से हमारे बीच में हैं एक नाम हमारे बीच में बहुत ही ये सात आठ वर्षों में जिसने बहुत नाम कमाया है मंचों पर कवित्री हैं योगनी पाठक जी पटना बिहार से हैं और मैं तो आपके परिवार का नौसारी शहर का है ही हूँ तो हर तरह की रचनाएं सब कुछ आपको मिलेगा हास्य व्यंग भी मिलेगा गीत भी मिलेंगे श्रृंगार का रस भी मिलेगा भक्ति भी मिलेगी जो सुनना चाहेंगे बड़ी सशक्त टीम है और आप सबका स्नेह आप सबका प्यार जो है ये फलीभूत होता है हमारी मेहनत है उसके पीछे उसके साथ में आप सबका प्यार है आप सबका स्नेह है जब तक श्रोता कविता का कविता को प्रतिसाद देता है तब तक कविता जीवित है और श्रोता ही कविता को अमरत्व प्रदान करता है कविता श्रोता कविता को अमर रखता है काम कर तो जी हां તમે જે પ્રમાણે જોઈ હોય મુજબ કે આ છે ડોક્ટર રાજ બુંદેલજી અને જરે પણ નૌસરી અંદર કવિ સંમેલન હોય તો એમનું નામ પ્રથમ આવે છે તો સાથે જ આપની સાથે યોગિની પાઠકજી જોડાયા છે જે મધુરી કિરણજી જોડાયા છે તો મધુરી કિરણજીની સાથે આપણે વાત કરીશું મધુરીજી આપકા ભી નૌસરી મેં હાર્દિક સ્વાગત કરે બહુત ધન્યવાદ સર જસે કે કહા ગયા કે ભાઈ આપ ભી જો શૃંગાર રસ કે બારે મેં જો આજ હમારે શ્રોતા કો સુનેને જા રહે હે આપ નૌસરી મેં આયે હે નૌસરી કેસા લગા આપકો मुझे तो बहुत अच्छा लगा इससे पहले लगभग दस साल पूर्व भी मैं एक बार, बार आ चुकी हूँ और जिस तरह से यहाँ के लोगों का मुझे प्रेम मिला मैं उसकी अभी तक आभारी हूँ और ये दूसरा मौका मुझे मिला है तो कोशिश करूँगी कि यहाँ के लोगों के दिल तक पहुँच सकते हैं साथ ही में आज क्या परोसने वाले हैं क्योंकि श्रृंगार रस में भी कई प्रकार के जो है तो व्यंग होते हैं उसमें भी कई कविताएँ होती है तो आज स्पेशली क्या सुनाने वाले हैं आप ऐसा कुछ घर से तो कभी कोई सोच के नहीं आता कि क्या सुनाना है वो तो ऑडियंस पर निर्भर करता है कि वो क्या सुनने के लिए तैयार है उस तरह का सुनाना पड़ता है कई बार तो जो प्रमाण आप जो छो टाटा हॉल अंदर तमाम कवि कवित्री आ चुकिया है क्षण भर की अंदर आज आ कार्यक्रम की शुरुआत हो रही है तमाम महिती आप सुधी पहुँचाड़ता रहे निहारता रहो नौ लाइव कैमरा पर्सन युग भट्ट कृषांग पटेल हूँ महेश भट्ट शू तब शरीर सांधा दुखावा पीड़ाई रहा छो કે પછી તમે કોઈ સ્પોર્ટ્સ ઇન્જરીથી પીડાઈ રહ્યા છો લખવાની બીમારી બાદની પીડા સહન કરી રહ્યા છો શું તમને સ્પાઇનલ પ્રોબ્લેમ છે તો આ તમામ દુખાવાને હવે બાય બાય કરી દો કારણ કે માસ્ટર ડિગ્રી ધરાવતા ખૂબ જ અનુભવી ફિઝિયોથેરાપિસ્ટ ડૉક્ટર અમિત પટેલ પાસે તમે આ તમામ સમસ્યાઓનું સચોટ નિદાન કરાવી ફરીથી નોર્મલ જિંદગી જીવી શકો છો તો સરનામું નોંધી લો કોમ્પ્રેહેન્સિવ કેર સેન્ટર ડી સ્ટ્રીટ લાઇબ્રેરી પાસે અનુરાગ સારીઝની લાઈનમાં નવસારી